शॉपकीपर। हाँ जी बहनी। शॉपकीपर। हाँ जी बहनी। कॉफ सिरप है। अच्छा ये लो। थैंक यू। माता आ गई। लिखा है शेक वेल बिफोर यूज। हैं? शॉपकीपर, हाँ जी बहनी। खाने में क्या क्या है? हाँ जी पालक पनीर है, पनीर कढ़ाई है, पनीर भुर्जी, दाल तड़का, दाल मखनी है। और बैंगन भरता ले लो, कड़ी पकौड़े हो जाएगा, राजमा चावल हो जाएगी। बेस्ट है, थाली ले लो। ठीक है, एक वेज थाली देना। अच्छा ये लो। थैंक यू। घर पे नहीं खाया? नहीं, घर पे करवा चौथ का व्रत रखा है। हैं? हैं?